बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ अक्सर सईद। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं रेस्टोरेशन एज के रिलेटेड एमसीक्यूज। हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर में रेस्टोरेशन एज जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एज है और ये बीपीएससी और एफपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू दोनों से ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसके एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे जितने भी हैं हमारे पास। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का लेक्चर। रेस्टोरेशन मीन्स द रेस्टोरेशन ऑफ डैश एज द किंग ऑफ इंग्लैंड। यानी किसकी रेस्टोरेशन हुई थी? रिस्टोरेशन। इट मीन्स चार्ल्स सेकंड। डैश was beheaded after being convicted of treason. That was Charles फर्स्ट। The restoration age is also called dash age of। restoration age का दूसरा नाम क्या है? age of Dryden भी हम इसे कहते हैं। Dash and frivolity prevailed during the restoration age. Licentiousness, morality, religiousness and patriotism are। तो इसमें ये जो है हमारे पास लाइसेंशियसनेस एंड फ्रिवोलिटी प्रिवेल हुए थे रेस्टोरेशन एज में। डैश टेक्निक्स वर इम्प्लीमेंटेड इन आर्ट एंड ड्रामा। कौन सी टेक्निक्स जो हैं आर्ट और ड्रामा में इम्प्लीमेंट की गई थी इस एज में? स्पेनिश, डच, अमेरिकन, फ्रेंच। तो वो थी फ्रेंच। टेंडेंसी टू प्रिसियन एंड डैश emerged ड्यूरिंग द रेस्टोरेशन एज, दैट इज रियलिज्म। द रॉयल सोसाइटी वॉज इस्टेब्लिश्ड इन। रॉयल सोसाइटी कब इस्टेब्लिश हुई थी? 1660 में इस्टेब्लिश की गई थी रॉयल सोसाइटी। डैश वॉज इस्टेब्लिश्ड फॉर इम्प्रूविंग द नॉलेज। क्या चीज़ थी जिसे इस्टेब्लिश किया गया था नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए? दैट वॉज कॉल्ड द रॉयल सोसाइटी। ड्राइडन यूज्ड डैश सेंटेंसेस इन हिज प्रोज। ड्राइडन ने अपने प्रोज में कौन से सेंटेंसेस यूज़ किए हैं? प्रिसाइज एंड क्लियर। ड्राइडन यूज्ड डैश इन हिज पोइट्री। ड्राइडन ने अपनी पोइट्री में क्या यूज़ किया? क्वार्ट्रेंस, मोनोस्टिच, ब्लैक वर्सेस, हेरोइक कपलेट्स। ही यूज्ड हेरोइक कपलेट्स इन हिज पोइट्री। जॉन ड्राइडन वॉज बॉर्न इन डैश एंड डाइड इन डैश। जॉन ड्राइडन की जो डेट ऑफ बर्थ है वो है 1631 और इनकी जो डेट ऑफ डेथ है वो है 1700। ड्राइडन्स पोइट्री वॉज मोस्टली डैश। ड्राइडन की जो पोइट्री है मोस्टली ज़्यादातर किस चीज़ पे बेस करती है? डैच इज सेटारिकल एंड रियलिस्टिक। ड्राइडन इन हिज यूथ वॉज इन्फ्लुएंस्ड बाय। ड्राइडन अपनी यूथ में इन्फ्लुएंस हुए थे किससे? अब्राहम कौले से। Dryden first used conceits like the metaphysicals, but during later years he opted for a clear and forceful style which led to the foundation of Dye's school of poetry. That was classical school of poetry. Mac Flecknoe is written by। Mac Flecknoe किसने लिखा? जॉन ड्राइडन ने लिखा था। Dash was first a Protestant and then became a Catholic। कौन था जो पहले प्रोटेस्टेंट था और उसके बाद फिर कैथलिक बन गया था? That was John Dryden। द मेडल बाय ड्राइडन वॉज रिटन इन। मेडल जो है ड्राइडन ने कब लिखा था? 1682 में, 1682। द पालामोन एंड अर्काइट वॉज रिटन बाय डैश। पालामोन एंड अर्साइट जो है किसने लिखा था? जॉन ड्राइडन ने। द पालामोन एंड अर्साइट वॉज बेस्ड ऑन डैश। ये किस चीज़ पे बेस करता है? चौसर्स नाइट्स टेल पे। अलेक्जेंडर्स फीस्ट बाय ड्राइडन वॉज रिटन इन। अलेक्जेंडर्स फीस्ट जो है ड्राइडन ने कब लिखा था? 1679 में। थिएटर्स री ओपन इन रेस्टोरेशन एज इन। थिएटर जो है री ओपन हुए थे रेस्टोरेशन एज में कब? 1600, 1664, 1660, 1667। तो थिएटर्स जो है री ओपन किए गए थे 1660 में। वाइल्ड गैलेंट वॉज रिटन बाय। वाइल्ड गैलेंट जो है जॉन ड्राइडन ने ही लिखा था। एथरेज वॉज बॉर्न एंड डाइड इन। एथरेज 1635 में पैदा हुए और 1691 में इनकी डेथ हुई। एथरेज रोट। एथरेज ने इनमें से कौन सा लिखा? द कॉमिकल रिवेंज और लव इन अ टब, द ट्रेजिक रिवेंज और लव इन अ टब, वाइल्ड गैलेंट, अलेक्जेंडर्स फीस्ट। एथरेज ने लिखा था द कॉमिकल रिवेंज और लव इन अ टब 1664 में। वाइचरले वॉज बॉर्न इन डैश एंड डाइड इन डैश। वाइचरले जो है 1641 में पैदा हुए और 1716 में इनकी डेथ हुई। द कंट्री वाइफ वॉज रिटन बाय। कंट्री वाइफ लिखा था वाइचरले ने 1675 में। द प्लेन डीलर वॉज रिटन बाय। प्लेन डीलर किसने लिखा था? 1676 में लिखा गया था और वाइचरले ने लिखा था। द मोस्ट सेलिब्रेटेड ड्रामाटिस्ट ऑफ द एज वॉज। रेस्टोरेशन एज का जो मोस्ट सेलिब्रेटेड ड्रामाटिस्ट है वो है विलियम कॉन्ग्रेव, जिसने द वे ऑफ द वर्ल्ड लिखा और वे ऑफ द वर्ल्ड की वजह से इसे काफ़ी ज़्यादा सक्सेस भी मिली। विलियम कॉन्ग्रेव वॉज बॉर्न एंड डाइड इन। 1670 में ये पैदा हुए और 1729 में इनकी डेथ हुई। द वे ऑफ द वर्ल्ड 1700 में लिखा गया। वॉज रिटन बाय। किसने लिखा? विलियम कॉन्ग्रेव ने। हु रोट द मॉर्निंग ब्राइड 1697। मॉर्निंग ब्राइड लिखा था विलियम कॉन्ग्रेव ने। हु रोट द ओल्ड बैचलर। ओल्ड बैचलर भी विलियम कॉन्ग्रेव ने ही लिखा था। शेली एंड डैश क्रिटिसाइज्ड फ्रेंच इन्फ्लुएंस्ड ड्रामाज रिटन इन रेस्टोरेशन इरा। शेली एंड लैम्प क्रिटिसाइज्ड। रेस्टोरेशन पीरियड वॉज
स्पेशलाइज्ड इन रेस्टोरेशन पीरियड जो था तो वो स्पेशलाइज था किस चीज़ में, कॉमेडी में, ट्रेजिडी में, हिस्ट्री में या फिर ट्रेजिक कॉमेडी में। दैट वाज ट्रेजिडी। डैश वाज द चीफ ट्रेजिडी राइटर ऑफ द एज। कौन था जो ट्रेजिडी राइटर था चीफ? दैट वाज ड्राइडन। औरंगजेब 1675 वाज रिटन बाय। औरंगजेब जो है वो किसने लिखा था? ड्राइडन ने लिखा था। द कॉन्क्वेस्ट ऑफ ग्रेनाडा वाज रिटन बाय। कॉन्क्वेस्ट ऑफ ग्रेनाडा जो है वो भी ड्राइडन ने ही लिखा था। ड्राइडन्स एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएसी वाज पब्लिश्ड इन। ये पब्लिश हुआ था 1668 में। डैश वाज इंग्लैंड्स फर्स्ट पोएट लॉरिएट। ड्राइडन ही था जो कि इंग्लैंड का फर्स्ट पोएट लॉरिएट था। सर विलियम टेम्पल वाज बोर्न एंड डाइड इन। सर विलियम टेम्पल 1628 में पैदा हुए और 1699 में इनकी डेथ हुई। ऑब्जर्वेशंस अपॉन द यूनाइटेड प्रोविंसेस ऑफ द नीदरलैंड्स वाज रिटन बाय। ये लिखा था विलियम टेम्पल में। अपॉन द गार्डन्स ऑफ एपिक्यूरस वाज रिटन बाय। ये भी विलियम टेम्पल ने ही लिखा था। जॉन बुनियन वाज बोर्न एंड डाइड इन। जॉन बुनियन 1628 में पैदा हुए और 1688 में इनकी डेथ हुई। जॉन टिलॉर्सन वाज बोर्न एंड डाइड इन। जॉन टिलॉर्सन भी रेस्टोरेशन एज से बिलोंग करते थे। 1630 में पैदा हुए और 1694 में इनकी डेथ हुई। ब्रिटिश राइटिंग्स ऑफ द रेस्टोरेशन इरा आर ऑफन कॉल्ड न्यू क्लासिसिज्म। वाई इज दिस? ये किस वजह से कहे गए? दे इमिटेट बिकॉज दे इमिटेट द लैटिन क्लासिक्स। द रेस्टोरेशन इरा एग्जिबिटेड अ चेंज इन द प्रोज स्टाइल इफेक्टेड बाय the Royal Society of London for the promotion of natural knowledge. What kind of style did this society call for? That was precise and exact style. The Restoration era introduced a form of art, the novel. What is true about them? They were long and often comical narratives. सैमुअल पेपीज was born and died in. सैमुअल पेपीज जो है 1633 में पैदा हुए और 1703 में इनकी डेथ हुई। सैमुअल पेपीज was an administrator of England and a member of Dash and a member of Parliament. Okay, I hope it's clear to all of you. Thank you very much. आज की वीडियो में हमने 49 MCQs डिस्कस किए हैं रेस्टोरेशन एज के। नेक्स्ट में हम इंशाल्लाह अगस्टन एज 18th सेंचुरी लिटरेचर डिस्कस करेंगे। तो जो लोग चैनल पर हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।